चला। हेलो गाइस, तो जैसा कि आपने पहली वीडियो में देखा कि हमारा कॉन्टैक्टर 1 जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से चल रहा है और कॉन्टैक्टर 2 नंबर जो हमारा बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो आप बहुत आसान तरीके से। सबसे पहले आपने क्या करना है कि आप ये देख सकते हो कि इस तरीके से आपके कॉन्टैक्टर के जो टर्मिनल जल जाते हैं, जैसे ब्लैक हो चुके हैं। तो सबसे पहले आपने इनको जो है पत्ती को खोल लेना, ठीक है। स्प्रिंग को उठा के पत्तियाँ ईजिली बाहर आ जाएंगी। फिर आपने इसको रेकमार लगा के अच्छे तरीके से टर्मिनल को भी रेकमार मार लेना है और आपने जो है पत्तियों को रेकमार कर लेना है। तो इसको करने के बाद भी आपके कॉन्टैक्टर की जो है आवाज़ बिल्कुल बंद हो जाएगी। अगर इसके बाद भी आपके साउंड जो है बंद नहीं होती है तो आपने क्या करना है कि आपने कॉन्टैक्टर को खोल लेना है और खोल के अंदर से पूरा साफ़ करके अच्छे से। और जो उसकी कॉइल होती है मैग्नेट बनाती है, जब वो मैग्नेट बनाती है अगर वो लूज रह जाता है थोड़ा भी तो उसमें साउंड ज़्यादा वीप होता है, ठीक है गाइस। तो आपने जो है इसको कॉइल को उसमें बिठाकर और उसके अंदर जो है पैकिंग लगा देनी है, जिससे कि आपकी कॉइल बिल्कुल भी हिले ना जब मैग्नेट बनती है, जब वोल्टेज उसको दिए जाता है। तो उसके बाद में देखना कि आपकी जो है जो आपकी कॉइल होगी, जब आप उसको वोल्टेज दोगे तो वो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बैठेगी और जो है उस वक्त वो बिल्कुल साउंड भी नहीं करेगी, ठीक है। ये ध्यान रखना है आपने। और जो उसका स्प्रिंग होता है उसको भी आपने ध्यान रखना कि अच्छे तरीके से लगाएं। तो अब ये हमारा कॉन्टैक्टर रिपेयर हो चुका है, तो अब हम देखते हैं इसकी साउंड ख़त्म होती है कि नहीं। तो आप देख सकते हो ये बिल्कुल ही साउंड ख़त्म हो गया और बहुत स्मूथ साउंड है इसकी अब।